अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है? सब खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी खैरियत से हूँ। उम्मीद है कि आप सब भी खैरियत से होंगे। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं जी पैनासोनिक हेयर ड्रायर 3500 वाट की है और माशाल्लाह बेहतरीन क्वालिटी की है। तो चेक करवाते हैं आपको उसकी परफॉर्मेंस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पैनासोनिक की जी हेयर ड्रायर है, 3500 वाट की है, प्रोफेशनल हेयर ड्रायर है, हॉट एंड कूल्ड। अनबॉक्सिंग करते हैं जी आपके सामने। प्राइस भी इसकी रीजनेबल है, ज़्यादा नहीं है। और देखते हैं इसकी क्वालिटी भी आपके सामने है। माशाल्लाह काफ़ी अच्छी और बेहतरीन क्वालिटी लग रही है जी। बहन भाइयों को चाहिए तो इंशाल्लाह वो मंथ बॉक्स में उससे रब्ता कर सकते हैं। होलसेल रेट में ये आपको मिलेगी। चलिए आपको चेक करवाते हैं खोल के। इसमें एक ये चीज़ है, हेयर ड्रायर है, साथ इसके मिलेगा जी आपको ये कवर है जी इसका। ये इस जगह पे आप लगा सकते हैं। माशाल्लाह आपको आप चेक करके बताते हैं इसकी जो है क्वालिटी कैसी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने काफ़ी पीछे रखा हुआ है, स्लो काफ़ी है, हाथ है। ये स्विच ऑफ होगी, ये स्पीड है इसकी, और ये माशाल्लाह काफ़ी अच्छी और बेहतरीन चीज़ है। जिन बहन भाइयों को चाहिए तो वो कमेंट्स में मुझसे रब्ता करें, तो इंशाल्लाह ये आपको होलसेल रेट में मिल जाएगी। और इसकी जो प्राइस है वो आपको मिलेगी जी 2000 तक ही आपको मिल जाएगी। 2000 रुपये तक ही आपको मिल जाएगी। चेक जो है वो मैंने आपको करवा दी है, तो इसकी ये देख सकते हैं आप। जो इसकी मोटर वगैरह है, जो इसमें फंक्शन वगैरह हैं, आप देख सकते हैं बहन भाई। चलें जी, अपना ख्याल रखिएगा, बहुत दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।